तो चलिएगा इसमें आपको दिखाता हूँ कि कूलिंग कॉइल कैसे निकालते हैं। अभी देखिए फ्लेयर नट खुल चुका है, देखते रहें। फ्लेयर नट फाइनली खुल चुका है। हाँ देखिए अभी कूलिंग कॉइल निकल गया, भी निकलने वाला ही है। और कूलिंग कॉइल निकालने का कारण ये है कि जो बैक साइड में कूलिंग कॉइल ज़्यादा कचरा हो गया था, कचरे की वजह से आइस आ रहा था, इसलिए हम लोग कूलिंग कॉइल निकाले हैं। फिर ले जा करके इसको वॉश करेंगे।